अभी ना मैं जा रहा हूँ बाइक की सर्विस के लिए। एक भाई अपने फरीद भाई इंद्रपुर में ही रहते हैं, तो वहाँ उनके पास जा रहा हूँ। उनके पास जाता हूँ, बाइक दिखाता हूँ, थोड़ा पिकअप नहीं ले रही, उनसे बात भी करती लास्ट टाइम। तो मैंने बोला चलो इसी बात, आज टाइम है संडे का, शूट कर लेते हैं। और पीछे फॉग देखो मेरे भाई साहब, कितना फॉग हो रखा है, बहुत ठंड हो रही है। अभी मैं पीछे दिखाता हूँ फॉग कितना दिख रहा है एक्चुअल में, बट मैं सीरियसली कहूँगा बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है इन दिनों। दिल्ली, नोएडा, NCR आज तो थोड़ा विजिबिलिटी कम, विजिबिलिटी ठीक है, विजिबिलिटी है अच्छी क्योंकि आज धूप निकल रखी है। तो चलो आगे मिलते हैं, शॉप में पहुंचता फटाफट, देन आगे मिलते हैं। आपको दिखाता हूँ क्या क्या काम होना, क्या क्या काम नहीं होना, ठीक है? चलो मिलते, सी यू, बाय। भाई मैं तो बाइक चलाते हुए ना ठंड लग रखी है, अभी मैंने कोई गियर नहीं पहन रखा। मैंने बोला पास में ही है तो भाई के पास पहले पहुँच जाता हूँ, और ज़्यादा दूर भी नहीं, आज है नहीं उनकी शॉप में कोई, तो काम करा लूँगा फटाफट। तो अभी सोच ही यही रहा हूँ कि पहुँचे टाइम पे। बहुत ठंड लग रही है यार, मतलब मैं नॉर्मल स्पीड में देखो 31 की स्पीड में, बट ओए होए जो हवा लग रही है ना, पूछो मत। फॉग देखो आगे यार कितना हो रखा है। आज मैं सोच रहा हूँ थोड़ा आउटडोर की शूटिंग कर ले, तो लेट्स सी क्या रहता है क्या नहीं रहता। ड्रोन भी चेक करना, अभी ड्रोन का गिम्बल स्टक हो जाता बार बार, तो ड्रोन का गिम्बल भी चेक करना है। मतलब मैं अभी ना लिटरली 20-27 की स्पीड में चला रहा हूँ, ठंड बहुत हो रही है, आराम आराम से। मेरा एक्शन कैमरा हो गया ख़राब, सोच रहा हूँ नया GoPro लेने के लिए, GoPro लेने के लिए बाहर से मंगाऊँगा। तो देखते हैं कब तक आता है, क्या आता है, कैसे व्लॉग शूट होते हैं, कैसे क्या होता है। कितना है यहाँ पे सुबह सुबह, जैसे थोड़ा सा बाहर आया ना हाईवे की, और यहाँ पे भाई फॉग तगड़ा है भाई कसम से। देखो एज़ कम्पेयर टू दैट प्लेस यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, और भाई मतलब क्या ही बोलूँ। तो पहुँचने वाला है, मैं ठंड से काँप चुका हूँ बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। तो पहुँच के मिलते हैं फिर उनके पास। हाँ तो पहुंच गए हैं फरीद भाई के पास। ये फरीद भाई का बुलेट रिपेयरिंग सेंटर, यहाँ पे भाई ने छोटा सा बना रखा, बट है भाई का दूसरा भी है ना, दूसरा। तो कैसे फरीद भाई? बेहतरीन भैया। आज मैंने बोला, ये बहुत बोले थे कि मेरे वहाँ की भी वीडियो बना दे, मैंने कहा आज तुम्हारे वहाँ की वीडियो बना देते हैं काम दिखा के। भाई ठंड बहुत लग रही है, अब थोड़ा आँख सेकते फिर मिलते हैं। तो भाई तो चले गए बाइक का चेक करने, मैं भाई थोड़ी सी आँख सेक लूँ, मेरे हाथ कँप गए भाई। ये काम थोड़ा सही कर दिया भाई। तो भाई का भी ना एक यहाँ पे छोटा सा है, और बड़ा वाला जो है भाई का कहीं और है। तो मैंने आया फटाफट, मैंने बोला भाई तुम यहाँ पर हो, उन्होंने बोला हाँ यहाँ पर आ जा फटाफट और दिखा ले। मैंने फटाफट यहीं आके अभी दे दी उनके हाथ, बाइक सौंप दी। भाई अब तुम देखो करो, थोड़ा बहुत उन्होंने सेटिंग करनी थी, कुछ टैप्स ओपन कर रखे थे हेड के, इंजन के हेड के, तो वो सही कर रहे हैं। वो थोड़ा टाइट करेंगे जिससे साउंड जो है ना कर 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 आवाज़ आ रही थी मेरे बाइक में, वो चेंज हो जाएगी। वो करवाते हैं, और आगे का टायर भी चेंज कराते हैं। तो आगे दिखाते हैं क्या क्या काम होता है, क्या क्या काम नहीं होता, कितना खर्चा आता है, क्या नहीं आता, आगे देखते हैं। सी यू। फाइनली आ गई धूप, अब थोड़ा अच्छा लग रहा है। बाइक भी रेडी होगी ऑलमोस्ट, भाई जा रहा है एक बार चेक करने, जैसे ही आता है फिर देखते हैं, बाइक चलाते फिर निकलते। थोड़ा लेट हो रहा है, जाना है आगे कुछ काम से,
और शायद मे भी ड्रोन शॉट मैं लूँगा। तो ड्रोन शॉट लेके के बाद आपको दिखाता हूँ आगे फिर ड्रोन शॉट आएंगे कैसे होंगे बताना। धूप आ रही है, लेट्स सी दोपहर को अगर मैं ड्रोन शॉट ले पाया तो कैसे आते हैं। बट हेज़ी हो रहा है अभी भी मौसम हल्का फुल्का, जितनी जल्दी होता है मिलते हैं। अभी मैं मिलाता हूँ भाई से, भाई जैसे ही आ जाना फिर भाई से मिलाता हूँ। भाई से मिलने के बाद फिर हम निकलते हैं यहाँ से, ठीक है गाइस। ओके सी। तो भाई ने ना काम कर दिया हमारा पूरा, तो बाइक होके रेडी है। अब बताओ क्या क्या काम हुआ भाई? एक्चुअली ये हेड का काम हुआ है, इसमें जो टैब टू एब लूज हो गए थे, गाड़ी टूर पर गई थी तो टैब टू एब लूज करके बोला लूज करें, ठीक है नहीं। और ज़्यादा सोकर वोकर लीक हो गया था, वो सोकर करा है गाड़ी का। गाड़ी में कोई कमी नहीं, कोई ऊँची नहीं, गाड़ी बढ़िया गई, हाड़ आई एकदम खतरनाक। भाई ने मेरे से कोई पैसे भी चार्ज नहीं करे इसमें, क्यों? क्योंकि सर्विस हो चुकी थी, दिखा दिया था भाई को पहले ही। भाई ने बोला कोई नहीं अगली बार कर लेंगे जो भी होगा, कोई इतनी बड़ी वाली बात। भाई ना बहुत अच्छे दिल के। आओ भाई की शॉप में, एक बार आओ, बार बार आओगे डिस्काउंट भी मिलेगा। पीछे नंबर है, नंबर में भेज दूंगा, दोबारा दिखा दूंगा आपको, फ़ोटो खींच कर डाल दूंगा, ठीक है फरीद भाई। वैसे बुलेट का काम भी बहुत अच्छा करते हैं भाई, तो बुलेट के लिए भी आप आ सकते हो। कुछ भी टूरिंग से लेते हैं, कुछ भी करने आ जाओ यहाँ पर भाई, सारा काम कर देंगे, ठीक है भाई। जो बाइक माइलेज नहीं दे रही हो तो माइलेज के लागे बताएं, माइलेज भी अच्छा मिलेगा, ठीक है फरीद भाई। ये चलते हैं। तो अब यहाँ से मैं निकलता हूँ फटाफट, जहाँ काम है वहाँ जाता हूँ। नंबर मैं सही वाला डालता हूँ आपको खींच के, तो वो देता हूँ। इमेज आ जाएगी, इमेज में जाके आप देख लेना और भाई को कॉल कर लेना, कुछ भी क्वेरीज हो तो आपकी बुलेट के रिगार्डिंग, कोई भी स्पोर्ट्स बाइक से रिलेटेड, ठीक है। चलो फिर वीडियो ब्लॉग करते हैं यहीं पे एंड, आगे दिखाते हैं ड्रोन शॉट। बाय। तो सारा काम तो हो चुका है, अभी टायर दोबारा चेंज, टायर के लिए दोबारा जाना पड़ेगा और कुछ एक दो चीज़ें और है वो जो करवानी है भाई से चेक, वो करवाते हैं। सारा काम जो था निपटा दिया है। अब जा रहे हैं, भूख लगी छोले भटूरे खाने, अब छोले भटूरे खाते हैं फटाफट, फिर खा के घर निकलते हैं और फिर देखते हैं थोड़ा टाइम मिल जाए तो एडिटिंग करेंगे, ड्रोन उड़ाएंगे। ड्रोन के लिए मिलते हैं। और भाई ने आवाज़ सही कर दिया, आवाज़ सुनाऊंगा थोड़ी देर बाद इधर पहुँच गए, ठीक है। तो मिलते हैं अब छोले भटूरे वालों के पास। तो अभी हम हैं सुदर्शन में, ये पड़ेगा सेक्टर 2 पे और मज़ा आ रहा है छोले भटूरे खाने। आप आ सकते हो, यहाँ विज़िट कर सकते हो, अच्छा है। अंदर डाइनिंग पार्क भी है और शाम तक खुला रहता है 5 बजे तक। बहुत अच्छे छोले भटूरे हैं एवर। अब तक वैशाली में ना बहुत इससे बढ़िया छोले भटूरे कहीं नहीं मिलेंगे। तो पहले खा लेते, ख़त्म करते हैं फिर बात। फाइनली छोले भटूरे आ चुके हैं, लपेट दिए हमने, मज़ा आ गया। अभी हम दिखाते हैं दुकान कौन सी है। तो भाई ये है सुदर्शन की मेन एंट्री और ये बोर्ड अभी यहाँ नया खुला है, काथी रोज़ का 34 लेन नंबर 34। तो ये है ऐसा कुछ, आओ और खाओ, कांटेक्ट भी कर सकते हो होम डिलीवरी पे। तो अब हम निकलते हैं घर को अपनी बाइक लेके, बाकी काम बाद में करेंगे। चलो सी यू गाइस। तो गाइस पहुंच गए घर, अब फटाफट जाते हैं, पबजी ऑन करते हैं, पबजी खेलते हैं, थोड़ा टाइम स्पेंड करते हैं। उसके बाद मैं बैठता हूँ एडिटिंग में यार, क्योंकि मुझे अपना वो वाला ऐड करना है, वो वाला ऐड करता हूँ। One day I'm gonna reach ya, take a plane for many miles. We pretend that time didn't pass us by when we're on Mulholland Drive. I know it won't be long before dawn, gotta be patient for a while. Someday we'll look at stars in distant sky, when I'm on the other side. Take me back to the life that we once knew, when the walls weren't closing in like they are now. 'Cause it's been too many years since California. I wish I could get there, I don't know how. See, one day I'm gonna reach ya, take a plane for many miles. We pretend that time didn't pass us by when we're on Mulholland Drive. I know it won't be long before